चलो बच्चों चलते हैं हम अपने ट्रक में लकड़ी भरने के लिए। ट्रक में अब लकड़ी भरने वाले हैं, तो चलो दिखाते हैं हम तुमको अपने ट्रक में लकड़ी भर रहे हैं। हो चुका है, अब ये इसको निकालते हैं अपने घर की तरफ। तो बच्चे चलो निकालते हैं अपने ट्रक को। चंदन की लकड़ी गिर चुकी है हमारी, तो चलो कोई बात नहीं, जाने दो जाने दो।